सर झुका करके जीने से मरना भला, अगर जियो तो हमारे स्वाभिमान पे एक कवि हैं, बहुत मेरे अजीज हैं, जगदीश सोलंकी जी। स्वाभिमान की 2 पंक्तियां पढ़ते हैं, फिर मैं अपनी कविता शुरू करता हूँ। कि हमने ऐसा जगाया है चेतन यहाँ, हमको शाही सलाखें झुका न सके। हमने ऐसा जगाया है चेतन यहाँ, हमको शाही सलाखें झुका न सके। हमने शोलों पे सैया सजाई सदा, तब ये वक्त की ज्वाला जला न सके। हम शहीदों के कुंबे में पैदा हुए, हमको अर्थी की भाषा रुला न सके। हम शहीदों के कुंबे में पैदा हुए, हमको अर्थी की भाषा रुला न सके। और अपना दीपक लहू से जला है सदा, जिसको आगे कभी भी बुझा न सके। अपना दीपक द्वार की गर्दिश सवारों मगर, गैर के दर्द हाथ बढ़ाकर जियो। चंद पल की है सांसें समंदर भरो, चंद पल में समंदर लुटाकर जियो। चाहे घर का दिया दिल में लाता रहे, चौपालों के अंधेरे मिटाकर जियो। चाहे घर का दिया दिल में लाता रहे, चौपालों के अंधेरे मिटाकर जियो। सर झुका करके जीने से मरना भला, अगर जियो तो जीने से मरना भला, अगर जियो तो यहाँ सर उठा कर जियो। और एक कविता, छोटी सी कविता है जो आज हम समाज में देखते हैं, औरतों के साथ जो दुष्कर्म किए जाते हैं। तो मेरी छोटी सी कविता। कि कपड़े कम थे रात बहुत थी, कब तक दोष ये डालोगे। कपड़े कम थे रात बहुत थी, कब तक दोष ये डालोगे। ये नरभक्षी शांत न होंगे, कितने दिए जला लोगे। क्या बात है। ये नरभक्षी शांत न होंगे, क्या बात है। कितने दिए जला लोगे। इनका कोई लोभ नहीं है, हमारे बीच से आते हैं। इनका कोई लोभ नहीं है, हमारे बीच से आते हैं। कौन समाज फलेगा जब घर में असुरों को पालोगे। और जब तक के हवस में अंधे शीश न काटे जाएंगे, जब तक के हवस में अंधे शीश न काटे जाएंगे, निर्ममता के आंकड़े बस यूं ही बढ़ते जाएंगे। और मृत्यु दोष का अंत नहीं पर, मृत्यु दोष का अंत नहीं पर निश्चित एक रुकावट है। मृत्यु दोष का अंत नहीं पर निश्चित एक रुकावट है। शायद जिससे कुछ हद तक ये नरभक्षी घबराएंगे। और चौराहों पर हम सब देखते हैं कि जब कुछ ऐसा बड़ा कुछ होता है तो बहुत से लोग निकलते हैं चौराहों पर इंसाफ मांगने। कि चौराहों पर बेशक निकले पर खुद में भी बदलाव करें। छोटी सोच या छोटे कपड़े कारण सही चुनाव करें। बेशक दियों से रोशन होंगे गलियां और ये चौबारे, बेशक दियों से रोशन होंगे गलियां और ये चौबारे। देश के बेहतर होगा जब भीतर हम सब लाभ करें। और बेटी को देवी मानो, आखिरी 2 लाइनें। कि बेटी को देवी मानो पर वैसा ही सम्मान करो। बेटी को देवी मानो पर वैसा ही सम्मान करो। रावण सबके अंदर है, बैठो आत्मसम्मान। एक छोटी सी दोबारा पढ़े इस लाइन को, बड़ी है लाइन। कि बेटी को देवी माने पर वैसा ही सम्मान करें। रावण सबके अंदर ही है, बैठे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत सुंदर। और एक कविता जो शायद अभी अधूरी है, लेकिन कोशिश कर रहा हूँ उसको पूरी करने की, क्योंकि माँ को समेटना एक कविता में बहुत मुश्किल बात है।
लेकिन जितनी लिखी है उतनी आप सबके सामने रखना चाहता हूँ कि माँ तो प्रेम की मूरत है, माँ तो प्रेम की मूरत है, जीवन का आधार है माँ। क्या बात, माँ तो प्रेम की मूरत है, जीवन का आधार है माँ। है तो इस संसार में पर खुद में एक संसार है माँ। क्या बात भाई, क्या बात, है तो इस संसार में पर खुद में एक संसार है माँ। पिता से रक्षक भी है, उसके बाद दुलार है माँ। पिता से रक्षक भी है, उसके बाद दुलार है माँ। शक नहीं है कहने में, इकलौता सच्चा प्यार है माँ। इस जीवन के मरुस्थल पे शीतल सी एक बौछार है माँ। क्या बात है, बिन जिसके वो मायूसी, वो खुशियों का त्योहार है माँ। और माँ मेरा आदि भी है और मेरा अनंत है। वहां से शुरू करते हैं कि बिन जिसके वो मायूसी, वो खुशियों का संसार है माँ। त्याग की ऐसी मूरत है, फरिश्ते भी शर्मा जाएं। खुद मरकर संतान बचे तो मरने को तैयार है माँ। माँ मेरी काया भी है, मैं उसकी परछाई भी। खुशियों का सागर है वो, दुखों की भरपाई भी। माँ ही मेरा आदि है और मेरा अनंत है वो। माँ ही मेरा आदि है और मेरा अनंत है वो ही है तीरथ मेरा, उस तीरथ का संत है वो। क्या बात है, माँ के आंचल में मेरे पाप सभी धुल जाते हैं। माँ के आंचल में मेरे पाप सभी धुल जाते हैं। जिस पे साया माँ का हो वो खुशकिस्मत कहलाते हैं। और ये लाइन सुनिएगा कि रे मूरख तू छोड़ धर्म कि अब तू माँ को पालेगा। रे मूरख तू छोड़ धर्म कि अब तू माँ को पालेगा। ये बरगद न सूखेगा अगर ना भी पानी डालेगा। रे मूरख ये छोड़ धर्म कि अब तू माँ को पालेगा। ये बरगद ना सूखेगा अगर ना भी पानी डालेगा। माँ देगी आशीष तुझे फिर चाहे तू कितना कोसे। माँ उस प्रेम का स्रोत है जो तू मांग रहा है। और धन्यवाद।